अरे ये लॉलीपॉप का डिब्बा कैसे नीचे गिर गया, इसको मैं उठा के रख देती हूँ। ओ ये तो सारी बिखर गई, अब मैं क्या करूँ, इनको कैसे उठा के रखूँ। अरे ये एक एक करके उठा के रखूँगी तो मेरे तो हाथ, वही क्या कर रही है रूसी है, तो ऐसे तो मेरे हाथ भी दुख गए। जल्दी जाकर पाई भरो। ये हमारा कूड़ा है, क्या कर रही हो रूसी है। देखो मेरे पास है एक मशीन और ट्रक। ओ ये तो बहुत बड़ा ट्रक है, ये बहुत बड़ी जेसीबी मशीन है, इसको पोपलाइन मशीन बोलते हैं। देखो इस तरीके से मैं भरूंगा। वो ये मशीन से तो ओ ये क्या ट्रक भर गया ट्रक। ओ बे वाओ रुस्तम, ये तो बहुत ही बढ़िया आइटम है। ये कहाँ से खरीदा, अरे यूट्यूब से खरीदा, ऑनलाइन खरीदा ऑनलाइन। वो ये देखो इस ट्रक को इसको पकड़ देते हैं और नीचे कोई डिब्बा पकड़ो, मैं उठा देता हूँ। ये भाई डंपर है ये, क्या इसमें तो पूरा। हेलो दोस्तों, गर्मी बहुत ज्यादा हो रही है, अपनी अपनी छत पे पंछियों के लिए पानी और दाना जरूर रखें। और यार दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कमेंट